अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम लोग खेल रहे हैं नेचुरल डिजास्टर। दो ही लोग बचे हैं बस, अभी चले सनी रैंच। सनी रैंच है, चलो क्या क्या स्टॉप। चलो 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 अभी आ अरे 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 गाइस फ्लड आया तो अच्छा होगा ना। अरे अरे मेरी पहली हेल्थ चली गई है यार। ओए इसकी तो हेल्थ ही कम है गाइस। अभी मेरे साथ जो आप देख रहे थे वो इतनी उसकी हेल्थ डैमेज खत्म। चलो मैं इसके इस वाले में चल जाता हूँ। ये मेरी हेल्थ नहीं गई, मेरी हेल्थ नहीं गई। मैंने पार्कोर सीखा हुआ है। सॉरी गाइस, मेरे बैलून है। ओ एक मिनट, इसके सर के ऊपर चढ़ता हूँ। ओए ये क्या? चलो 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 बच गया। एक बंदे तो जंप पे मार दिया उसने, उसने बेलून नहीं यूज किया। अब देखो which volcano, no no volcano, guys अगर मैंने टच किया तो मर जाऊंगा। ओ मेरे हाथ चला गया, मेरा हाथ चला गया। मैं किससे बैलून पकड़ूंगा? लोग बच गए, मैं मर गया यार। क्या अजीब है, वोल्केनो ना पूरा अजीब कर देता है। निकल इधर से। वन तो टू गया। मेरा टू गया, खो गया। और मोराइट पेरिस व्हील आ गया। ये है पेरिस व्हील, पेरिस व्हील। अरे अरे पेरिस व्हील पे जा रहा हूँ या वेरिस व्हील में वायरस व्हील आ जाएगा। चलो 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 चलो। ओए इस पे बैठ जा, इस पे बैठ जा। अबे क्या कर रहा है? बैठ जा बैठ जा। अबे क्या है, मुझे स्लैग मरना। ये मैं बैठ गया, मैं बैठ गया, मैं बैठ गया, मैं बैठ गया। अभी मैं ऊपर जाऊंगा और नीचे गिरूंगा क्योंकि एक चीज मैंने की है नोटिस। ओए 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 हेलो हेलो पाइन, क्या हो गया? पाइन पैसे दे दूंगा मैं आपको, आप मारो तो ना। मैं मर गया कदे। थंडरस्टॉर्म नहीं आया।
बैलून बड़ा ये अगर आप बहुत ऊपर जाओगे ना तो देखिए ये अरे वाह सैनी लोग बचे हैं यार एक प्लेयर गया वो इसे बंद करो चल चल चलो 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 आज हम जाएंगे स्कूल में ये है बैठो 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 बैठने का ऑप्शन ही नहीं कैसे बैठेंगे कैसे बैठेंगे गाइस क्या लोग हैं मैंने फिर ओ आज मैं टीचर हूँ तो ले आज हम लोग पढ़ेंगे पिटाई चलो ओए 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 क्या है रे वो अर्थक्वेक ओह माय गॉड अर्थक्वेक बहुत खतरनाक है यार ऊपर चल अली जंप मार क्या कर रही है मार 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 ऊपर जंप ऐसे करते रहो और तुम बहुत खतरनाक है गाइस बिल्डिंग आ रही गिर जाएगी दो बिल्डिंग से वो औरत अरे अरे मुझ पे क्या हो रहा है मुझ पे कैसे अटैक हुआ ये गाइस नाइंसाफी है पता नहीं मैंने कुछ भी नहीं किया बस जंप पे हाँ कर ली क्या हो जाएगा बचाओ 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 क्विक से ऊपर चल ओ मेरे बैलून भी नहीं काम कर रहा है अर्थक्वेक की वजह से देखिए ना मैं पता नहीं कैसे जंप कर रहा हूँ नहाए नहीं है बचाओ प्लीज हेल्प कर दो गाइस अगर आप मुझे लाइक इसमें आप कर दो मुझे 89 लाइक्स कर देंगे तो मैं वॉबली लाइफ ला रहा हूँ अपडेट है चलो अगर नहीं लिया है तो फिर भी ले आऊँगा ठीक है तो आपने फिर सब्सक्राइब करना है अगर लाइक नहीं आया तो सब्सक्राइब तो कर दो ना गाइस प्लीज चले फिर गाइस अब मैं वॉबली लाइफ में ओ मैं जीत गया अर्थक्वेक रुक गया अरे तो रुका नहीं ये मेरा नाम कहाँ है मेरा नाम कहाँ आ गया मुझे बैंडेज आके मेरा नाम ये रहा ऊपर चल अब क्या कर रहा है क्या है ये मुझे लगा हम लोग वही लेकिन हमारी हेल्थ वही की वही है अभी हम लोग नेक्स्ट मैच में मरेंगे क्या करें गाइस ओ स्काई टावर अच्छा है ऊपर जाएंगे वो देखते अगर वो नहीं आ जाए चलो ऊपर चल हटता तेज क्यों नहीं जा रहा मैं चलो ऊपर मैं ही ऐसा अकेले सीढ़ी से जा रहा हूँ पूरी रश तो वहां से जा रही है यार इतनी जल्दी स्काई टावर है क्या है स्काई टावर भी नहीं है इतनी जल्दी गाइस ऊपर हम पहुंच गए हैं अरे इतनी जल्दी नहीं है भाई चलो हो गया आ जाएंगे ये वाला चलते हैं कोई कौन है ये लूकास हटिया चलो हमारे फ्रेंड्स बन जाएंगे तो अच्छा ओ क्या हो गया अरे और फायर कीप डिस्टेंस ओह गॉड यार बिल्डिंग में फिर फायर लग गया अब क्या करें अब तो मरे अब तो गए अल्लाह हाफिज मरवा दिया ओए ओ गाइस ये क्या हो रहा है मुझे नीचे जाना ही पड़ेगा मैं ये बच गया मैं मरवा दिया गाइस मैं बच गया कैसे बच गया या गाइस ओ गॉड ओ पूरा धमाके छोकरी हो गए
चढ़म पंचड़म बन गया। पूरी जली हुई बन गई। क्या बना दिया? काला हो गया, काला स्या। उफ, क्या काला स्या हो गया इसकी गाय। यार बच गई अल्लाह के। स्काई टावर भी नहीं रहा, बस बच्चे वही बच्चे। ओए मैं तो फर्स्ट पोजीशन में हुई यार। यो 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 क्योंकि गाइस अगर मैं बिल्डिंग से अटैच था ना बस मैं बच गया, वरना मुझे लगा मैं मर जाऊंगा। कहाँ है? अच्छा चलो अब कौन सा बनता है? वो नहीं यार मेरे हेल्थ बहुत कम है, मैं नीचे जा रहा हूँ। गाइस वो बहुत कम हो गई थी मेरी। वो लकी मार्ट नहीं यार। अच्छा अभी गए नहीं, मैं पहले ही अंदर चलते क्योंकि अदर कोई आगे तो मैं बाहर आ जाऊंगा। अंदर क्या या फिर वो आ रहा हो, क्या कहते हैं, जो भी आ रहा हो बस जो अंदर से। ओ हवा अरे वाह खाना तो बड़े अच्छे हैं। एप्पल ये क्या है? अरे वाह एप्पल्स कैसे हैं? ये एप्पल्स है टोमेटोज टोमेटोज वेजिटेबल लगते हैं। यहाँ तो कुछ भी नहीं, कुछ अच्छी चीजें। फ्रूट्स का है, मैं फ्रूट्स खाऊंगा। है ठंडा एक्सटीरियर में नहीं हो रहा। चले गाइस इतने इस वीडियो के लिए इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो मिलेगी आपको। आज चाहिए। अल्लाह।